भाई क्या कर रहे हो जी? मछलियाँ हैं इसमें, कैसे पकड़ेंगे? कोई जाल वगैरह है, किससे पकड़ेंगे? हाथ से पकड़ेंगे। पहले पकड़ी हैं कभी? हाँ। अब कितनी पकड़ी हैं? 10-15। कहाँ है वो? पेट में। खा गए? कच्चे कच्चे खा गए हो? What a joke! कच्चे खा गए हो? नहीं। हाँ। छा चुन तो भी भाई। चल ठीक है, पकड़े ऐश करें। बाय बाय। कौन पेट में आ